अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो दोस्तों? आज की वीडियो दे विच तुहानू दसना बई कोई दोस्तां दा ये ज़हन होंदा है बई असी बकरी फार्मिंग करिए या भेड़ फार्मिंग, शिप फार्मिंग या गोट फार्मिंग करिए, केड़ी चीज़ करिए, केदे विच मुनाफा ज़्यादा है, केदे फ़ायदा ज़्यादा है, केदा जनाब नुकसान है। दोस्तों अगर तो तुसी बकरा ईद का काम करना है ना, तो फिर जेड़ा बकरा है वो तुहाडा लगना 1.5 साल का, 14 तो 16 महीनों का बकरा दुंदा तुहाडा लगना दुए बकरा ईद उत्ते। ते जे अगर तुसी गल करो लेले दी, ते लेला तुहाडा 6 महीनों का बकरा ईद ते लग सकता है। शर्त ओदी ये है बई ओ अगर पूरा लेला विखींदा होवे शरीयत दे मुताबिक ना। कुछ लोगों दे हुंदा कि मां दे बराबर कांड कर जावे, वेखण दा छतरा लगे, और ऐसा मुमकिन भी है कि 6 महीनों का बच्चा भेड़ दा दुंदा ना भी होवे, खीरा होवे, लेकिन वो इस काबिल भेड़ छतरा लगदा ते ओ जायज़ भी है। अगर उस 6 महीनों दे ते वेख्या जावे तो फिर जेड़ा है उसदा ये सूरत हाल है, प्रॉफिटेबल ज़्यादा लेले दे विच। ते जे अगर बकरे दी कंडीशन वेखी जावे तो बकरे दा प्रॉफिट थोड़ा है, लेकिन बकरे दा ये हुंदा है कि अगर तुसी ब्रीड वगैरह ते काम कर रहे हो गोश्त ते, वो इतनी तुहानू प्रॉफिट नहीं देवनी जितनी उन्हें ब्रीड दुत्ते देवनी बकरे ने। क्योंकि जेड़ा छोटा बच्चा है ना बकरे दा, अगर वो अच्छी नस्ल दा है वो काफ़ी जेड़ा ना ज़्यादा प्रॉफिट दे जाता है और वो सेल हो जाता है। उस सूरत हाल अगर वेख्या जाए तो सानू फायदेमंद है कि जेड़ी बकरी है ओदी चराई मुश्किल है, वो इतना दिल भर के चारा नहीं करती जितना भेड़ थोड़े खाली जगह दे उत्ते भी अपना पेट भर सकती, ओदी चराई आसान है। तो सानू ये चाहिए भाई बकरी फार्मिंग साड़ी ज़्यादा कामयाब है। भेड़ दा अगर तुहाडे को चराई दा सिस्टम है ना, तो भेड़ वाला काम बड़ा सही है और वारे दा है, ते प्रॉफिट भी ज़्यादा है। अगर तुहाडे को चराई नहीं बकरी दा है तो बकरी वाला फिर चराई दे नाल कंसैप्ट थोड़ा है। तुसी वेख रहे हो भाई चराई कर, चराई दे उत्ते भेड़ बड़ी ग्रोथ करती है, चराई दे उत्ते भेड़ बड़ी खुश रहती है। ते बकरी जिहड़ी है ना वो चराई दे उत्ते रहती है, लेकिन उसकी चराई बड़ी मुश्किल होंदी है, वो घट चराई करदी। ते सानू ये चाहिए बई भेड़ दे विच अगर चराई ते रवे भेड़ तो भेड़ ज़्यादा प्रॉफिट है, बकरी अगर चराई ते रवे तो ओहदे चराई मुश्किल है। बाकी प्रॉफिटेबल दोवें कारोबार हैं, प्रॉफिट दोवां दी है। ये तुसी अपने इलाके दे हिसाब नाल अपने यानी कि वसाइल दे हिसाब नाल तुसी ये हिसाब ला सकते हो कि तुहाडे इलाके दे नाल प्रॉफिटेबल केड़ी चीज़ है, केड़ी आसानी नाल पाल सकते हो। बाकी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो नू लाइक लाजमी करना।